एक दिन रेगिस्तान के बीच पुरानी ट्रेन लाइन पर तेज हवा चल रही थी। उसी दौरान एक प्यारा हरा तोता आसमान से नीचे उड़ता हुआ आया। उसने देखा कि ट्रेन की पटरी पर एक बड़ा पत्थर गिरा हुआ है और दूर से एक तेज रफ्तार ट्रेन आ रही है। तोता डर गया और जोर से चिल्लाया, चक चक, रुको, रुको। ट्रेन ड्राइवर ने तोते की आवाज सुनी, तुरंत ब्रेक लगा दिए और ट्रेन समय पर रुक गई। ड्राइवर नीचे उतरा, पत्थर हटाया और बोला, छोटे हीरो, तुमने सभी यात्रियों की जान बचाई। तोता खुशी से ट्रेन के इंजन पर बैठ गया और सब उसके लिए ताली बजाने लगे।